बॉलीवुड अनेक पुराणा अभिनेत्री अच्छा जो मैंने एबे भी लोकों हृदय में स्थान बनईकी रखिंट जदिओ से फिल्म ठारू दूरे रही किंतु से निज प्रशंसक जोड़ी हो रही आम एपरी जड़े अभिनेत्री विषय कहूँ जी आजिकल खबर शिरोनामा पलटि बॉलीवुड डिम्पल गर्ल प्रीति जिंटा जी शेष थर 2018 फिल्म रे नजर आसी किंतु वर्तमान से दल पंजाब किंग्स चर्चा अच्छा दल आईपीएल 2025 फाइनाल पहुंचवा परे सब खबर कागजर फ्रंट पेज रे प्रीति जिंटा छाई जाइछंती। प्रीति जिंटा 1998 मसीह शाहरुख खान को फिल्म दिल से सहित कैरियर आरंभ करथिले। ए फिल्म रे अभिनेत्री एक छोट भूमिका रे अभिनय करथिले। ए फिल्म परे से क्या कहना रे नजर आसीथिले। निजर प्रतिभा पाई बॉलीवुड रे एक परिचय सृष्टि करबा सहित से लोकों हृदय रे मध्य एक स्वतंत्र स्थान सृष्टि करिछन्ती। 2016 मसीह अभिनेत्री जीवन को एक नूतन मोड़ देते एवं बह किंतु बहर 7 वर्ष पूर्व अभिनेत्री को माँ मान्यता मिलता। से 34 जन संतान माँ बनी सारी तेज जानतु बह पूर्व प्रीति जिंटा केमिति एते संतानकर माँ बनी। वास्तव में जितेबाला अभिनेत्री 34तम जन्मदिन पालन करुथिले से सही दिन को अधिक स्वतंत्र करदे। 2009 मसीह से 34 वर्ष बयस पदार्पण करने पर 34 जन अनाथ पिला पोष्य संतान भाव में ग्रहण करने को निष्पत्ति नहीं। से समस्ते कन्या संतान थिले। से समय अभिनेत्री यह विषय कही एक अनन्य अभिज्ञता बोली कहिथिले। से कही से समस्त पिलामानंकर संपूर्ण जत्न नेबे एवं से वर्ष को 2 थर से भेटिबा पई ऋषिकेश आसिबे। अभिनेत्री व्यक्तिगत जीवन विषय कहबाकू गले 2021 मसीह से इंस्टाग्राम माध्यम लोक मानू जणाइथिले जे से सिरोगेसी माध्यम 2टी संतान जय एवं जिया को स्वागत करिसेंती। आईपीएल रे दल पंजाब किंग्स फाइनाल प्रवेश करबा परे से पुणी थरे चर्चा रे रहिसेंती। एही दलर अधिनायक हेउछंती भारतीय क्रिकेटर श्रेयस अय्यर। रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।